एक बार श्री कृष्ण जी मिट्टी का तोता बना रहे थे। तभी वहां एक घमंडी दानव आया और हंसते हुए बोला, अरे कृष्ण, ये कैसा बकवास तोता बना रहा है, इससे अच्छा तो मैं बना दूं। अगले दिन दानव ने श्री कृष्ण को चुनौती दी। दानव ने एक ऐसा तोता बनाया जो देखने लायक था, एकदम सोने की तरह चमक रहा था। दानव को सपोर्ट करने वाले बोले, दानव ही जीतेगा। अब श्री कृष्ण ने फिर से साधारण सा सस्ता मिट्टी का ही तोता बनाया। फिर श्री कृष्ण जी ने अपनी बांसुरी बजाई। जैसे ही बांसुरी बजी, मिट्टी का तोता जिंदा हो गया और आसमान में उड़ने लगा। अब श्री कृष्ण जी को सपोर्ट करने वाले बोले, सच्चा धर्म ही जीतेगा। अब निर्णय आपके हाथ में है। राक्षस को सपोर्ट करने वाले कमेंट करें, श्री कृष्ण जी को सपोर्ट करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें।